बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रूफिजू चैनल और मैं हूं आसिफ शाद। दोस्तों, मैंने किसी जगह पढ़ा था ट्राई ट्राई अगेन, कोशिश करते रहो जब तक तुम कामयाब ना हो जाओ। आज जब मैंने परिंदों को खोला तो एक छोटे से मुर्गे ने मुझे ट्राई ट्राई अगेन का सबक सिखा दिया। उसने मुझे प्रैक्टिकल करके दिखा दिया कि अगर आप कोशिश करते रहेंगे तो एक ना एक दिन आप कामयाब हो जाएंगे। बगैर वक्त ज़ाया किए आपको वो वीडियो दिखाते हैं, देखें और उसे एंजॉय करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। लो जी, ए वेखो ले, मैं अपने परिंदे आ दौड़ा वेखो ना, छाला वेखो तुसी ये ना दिया भाई भाई। और नहीं जी, अग बुझा रही हो आराम नाल ए वेखो बतका नु वेखो तुसी, ये तेरा ए गई जे ओ गई जे निकलने की कोशिश कर दीजिए पे नहीं थले निकलना जे। वाह जी वाह, लो जी अभी निकल आई जे। असल तमाशा तुम उत्ते जो मुर्गे ने दो ए बहान गए बाजी कि कोशिश करदिया रहना चाहिए। इंसान को कदे कोशिश अपनी छड्डनी नहीं चाहिए। वेख्या जे तुम किन्नी कोशिश करेंगे निकलन की, अखीर फिर कामयाब भी हो जाएंगे। ए छोटा मुर्गा है तो एक बड़ा मुर्गा है। छोटा मुर्गा बड़ी ज़्यादा कोशिश कर, तेरा निकल लगा जो गया जे, वापस टुट गया जे, लेकिन छड्डेगा नहीं, कोशिश नहीं छड़ रही है। दौड़ा लगा मैं लगा जे तेरा नहीं भाई, नहीं काम बनया, निकल के रहना है भाई, जल्दी कर भाई शेरा, तेरिया छाला होए। आज निकल के छड़ना है, आज निकल के छड़ रहे हैं। वेखो ना भजी जा रहे ने, कोशिश नहीं छड़ रही तो कोशिश छड़नी भी नहीं चाहते ना, पर आज निकलो। बड़ी कोशिश की थी, ये नहीं निकलिया। दूसरी तरफ हुआ को कोशिश करेगा निकलन दी, लेकिन नहीं, लेकिन बड़ी हिम्मत है, कोशिश नहीं छड़ रहा, कोशिश नहीं छड़ रहा भाई, निकलन की कोशिश कर रहा है। क्योंकि इंसान को हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। मुर्गे होके हिम्मत नहीं हारते पे। वेख्या जे कोशिश करदे ने कामयाब भी हो जाना है, तो इंसान भी कामयाब हो ही जाता। देखो किन्नियां कोशिशें इन्हें कीतियां ने, लेकिन इन्हें हिम्मत नहीं हारी। क्योंकि ट्राई अगेन करते रहोगे तो कामयाब हो जाओगे। हुण देखो खब्बे सज्जे उतू थलू कोशिश करी जा रहा, लेकिन अपनी कोशिश जो नहीं छड़ रहा ही रे, तेरा भला हो जाओगे कामयाब शेरा। और तेरिया खेडा शेरा।